नमस्कार मित्रों, स्वागत छे तमारु मारी यूट्यूब चैनल में मेहुल मावाणी एज्युकेशन एंड कल्चर। जो मित्रों तमे आ चैनल पर नवा छो तो प्लीज मित्रों चैनल ने शेर लाइक अने सब्सक्राइब करवानु चूकता नहीं। सब्सक्राइब करवा माटे वीडियो ने नीचे आपेलू सब्सक्राइब नो लाल बटन जरूर थी दबावजो, जेथी नवा वीडियो लईने आवू तो तमारा सुधी झड़पथी पहोंची शकू। मित्रों आज आपणे आ वीडियो में जोशू धोरण 4 विषय पर्यावरण एटले के आसपास आ पाठ्यपुस्तकनो एकम 8 रिया पहुंची मामा ने घेर आ एकमनी स्वअध्ययन पोथीना प्रश्नोना उत्तरोनी चर्चा मित्रों आपणे आ वीडियोमां करीशुं। तो शुरू करिए एकम 8 रिया पहुंची मामा ने घेर। प्रश्न एक आपे छे मित्रों, रचना अने ऋषिल ओखाथी ट्रेनमां बेसे छे। रचना वापी सुधी, ज्यारे ऋषिल वडोदरा सुधी मुसाफरी करे छे। रचना अने ऋषिल मुसाफरीनी समय सारणी एटले के बसनू टाइम टेबल पर थी नीचेना प्रश्नों ना जवाब आपो। मित्रों अहीं आपने 22/9/46 नामनी सौराष्ट्र मेलनी ट्रेन छे तेनू टाइम टेबल आपेलू छे। कया स्टेशन उपर केटला वागे पहोंचशे, केटला वागे उपड़शे, केटली मिनिटनू रोकाण करशे अने ओखाथी तेमनू स्थळ केटलू छे अने केटला दिवस लागशे तेने सुंदर मजानी समय सारणी एटले के टाइम टेबल आपेलू छे। आपणे आ टाइम टेबलनो अभ्यास करी तेनी नीचे आपेला प्रश्नोना जवाब लखवाना छे। तो जोईए आगळना पाने जईशुं आपणे, तमे आ टाइम टेबलनो व्यवस्थित अभ्यास करी लेजो। हवे जोईए प्रश्नो। पहेलो प्रश्न आप्यो छे, नीचेना स्थळोए पहोंचवानो समय। तो भरूच जंक्शन ઉપર પહોંચવાનો સમય થશે 1:36 મિનિટે। સુરેન્દ્રનગર જંકશન ઉપર પહોંચશે 19:56 મિનિટે, એટલે કે 7:56 મિનિટે। દ્વારકા 13:36 મિનિટે, એટલે કે 1:36 મિનિટે તે દ્વારકા પહોંચશે। આગળ બીજો મુદ્દો છે, કોષ્ટકના સ્થળોમાંથી તમે મુસાફરી કરેલા હોય તેવા સ્થળોના નામ જણાવો। મિત્રો તમે મુસાફરી કરી હોય તેવા સ્થળોના નામ તમારે અહીં લખવાના છે। તો ઉદાહરણ તરીકે રાજકોટ, આણંદ, વડોદરા અને વિરમગામ, આટલા સ્થળોએ મેં મુસાફરી કરી છે તો એ સ્થળોના નામ મેં લખ્યા છે। હવે તમે જે સ્થળોએ મુસાફરી કરી હોય 27 સ્થળોમાંથી તે તમારે અહીં નોંધવાના છે। પ્રશ્ન આગળનો, ટ્રેન સૌથી વધારે સમય જે સ્થળોની ઊભી રહે છે, જે સ્ટેશન ઉપર ઊભી રહે છે તે સ્ટેશનનું નામ લખો। તો મિત્રો અહીં રાજકોટ જંકશન અને અમદાવાદ જંકશન નામના બે સ્ટેશન ઉપર રેલવે ઊભી રહે છે। આગળ મુસાફરીનું અંતર જણાવો। તો રચના છે તે 823 કિલોમીટરની મુસાફરી કરશે અને રૂચશીલ છે તે 599 કિલોમીટર સુધીની મુસાફરી કરશે। આગળ રચના અને ઋષિલે કેટલા કિલોમીટરની મુસાફરી સાથે કરી હશે? તો મિત્રો ઋષિલ જે સ્ટેશન ઉપર ઉતરશે તેટલા કિલોમીટરની મુસાફરી કરી હશે? તો ઉત્તર આવશે 599 કિલોમીટર સુધી બંને સાથે મુસાફરી કરી હશે, કેમ કે ઋષિલ વડોદરા સુધી જ મુસાફરી કરવાનો હતો। આગળ સુરત જંકશન માટે ટ્રેન પહોંચવાનો સમય છે 2:33 મિનિટે, ઉપડવાનો સમય છે 2:38 મિનિટે। ઓખાથી અંતર કિલોમીટરમાં થશે સુરતનું 728 કિલોમીટર। કયા દિવસે પહોંચવાની હતી? તો બીજા દિવસે ટ્રેન સુરત પહોંચશે। આગળ નવા પાને જઈએ, મિત્રો નવા પાને પ્રશ્ન 2 આપ્યો છે જેની આપણને સૂચના આપી છે। નીચેના ખાનામાં તમારા ઘરે હોય તેવી કોઈ એક સ્થળમાં જોવા માટેની લીધેલી ટિકિટ ચોંટાડો, જેમ કે પ્રાણી સંગ્રહાલય, મેળો, પાર્ક, અને તેની વિગત લખો। તો મિત્રો અહીં સૂર્ય મંદિર મોઢેરા જોવા માટેની ટિકિટ ચોંટાડેલી છે અને તેના પ્રશ્નો આ પ્રમાણે છે। કયા સ્થળની ટિકિટ છે? તો સૂર્ય મંદિર મોઢેરા, ટિકિટ નંબર 159। આમ તો મિત્રો બારકોડ આવે છે, પરંતુ બારકોડના છેલ્લા આંકડા અહીં નોંધેલા છે। તારીખ 14/4/2022, ટિકિટની રકમ 25 રૂપિયા। હવે આ સ્થળ વિશે લખો, 5મો પ્રશ્ન એવો છે। તો જોઈએ ઉત્તર, મોઢેરાનું સૂર્ય મંદિર 11મી સદીમાં બાંધવામાં આવ્યું હતું, જે ભારતના પ્રસિદ્ધ સૂર્ય મંદિરોમાંની એક છે, તેનું બાંધકામ સુંદર છે।
तो मित्रों आ रीते तमे पण जे जग्याएनी टिकिट तमारी पासे छे तेना विशेनी डिटेल माहिती पांच प्रश्नों में तमारे अहीं आपवानी छे। आगळ प्रश्न नंबर त्रण, प्रश्न त्रण छे मित्रों, नीचेना प्रश्नोना जवाब लखो। पहलो प्रश्न, मीना दरिया किनारे जाय छे तो त्यां तेने शुं जोवा मळशे? उत्तर, दरिया किनारे जहाज, माछीमारो, नारियेलना झाड, छीपला, संखला, दरियाना मोजा अने फरवा आवता लोको जोवा मळशे। आगळ जोईए प्रश्न बे, मुसाफरी सिवाय कया स्थळोए आपणे टिकिट लेवी पड़े छे? उत्तर, सिनेमा जोवा, प्राणी संग्रहालय जोवा, म्यूजियम जोवा, स्टेच्यू ऑफ यूनिटी जोवा, मेळामां विविध चकડોળમાં બેસવા, માછલીઘર જોવા, સાયન્સ સિટી જોવા માટે ટિકિટ લેવી પડે। મિત્રો આ સિવાય પણ તમે કોઈ અન્ય જગ્યાએ ટિકિટ લેતા હોય તો તે તમે અહીં નોંધી શકો છો। આગળ જોઈએ પ્રશ્ન ત્રણ, પ્રશ્ન ત્રણ છે મિત્રો, રેલવે સ્ટેશન પર પ્લેટફોર્મ ટિકિટ કેમ લેવી પડે? ઉત્તર, રેલવે સ્ટેશન પ્લેટફોર્મ પર વગર ટિકિટે ફરી શકાતું નથી। जो तमारी पासे प्लेटफॉर्म टिकट ना होय तो दंड भरवो पड़े, आथी टिकट लेवी पड़े। प्रश्न चार, तमने कया वाहन में मुसाफरी करवानी मजा आवे? बस, रेलवे, विमान के होड़ी में? शा माटे? मित्रों अहीं तमने चार वाहनों आप्या छे, बस, रेलवे, विमान अने होड़ी। तेमांथी तमने गमता वाहन में मुसाफरी करवी शा माटे गमे छे ते पण नोंधवानुं छे। तो जो ये उत्तर, मने विमान में मुसाफरी करवी गमे केम के आपणने पण पक्षीनी जेम आकाश में उड़ी सकीए अने लांबा अंतरनी मुसाफरी झड़पथी पूरी करी शकीए, माटे मने विमान में बेसवू गमे। तमने बस में बेसवू गमतू होय तो बस में, रेलवे में बेसवू गमतू होय तो रेलवे में, अने होड़ी में बेसवू गमतू होय तो होड़ी में, अने शा माटे गमे ते पण तमारे लखवानुं छे। चलो मित्रों हवे जईए नवा पाने। नवा पाने प्रश्न पांच आप्यो छे, तमे कया वाहन में मुसाफरी करी ने तमारा मामाना घरे जाओ छो? उत्तर, हूँ बस में मुसाफरी करी मारा मामाना घरे जाऊँ छू। तो मित्रों तमे तमारा मामाना घरे मोटरसाइकल में जाओ छो, कार में जाओ छो, रिक्शा में जाओ छो, बस में जाओ छो, ट्रेन में जाओ छो, जे वाहन में मुसाफरी करी तमे तमारा मामाना घरे पहुँचो छो ते वाहनों नाम तमारे अहीं नोंधवानुं छे। आगळ वधीए प्रश्न पांच जोईए, सॉरी चार जोईए। प्रश्न चार छे मित्रों, नीचे आपेली टिकिटनुं अवलोकन करी मांगेल विगत लखो। मित्रों अहीं ट्रेननी टिकिट आपी छे, आपणे आ टिकिटनो अभ्यास करी तेनी नीचे आपेला प्रश्नोना जवाब लखीए। मित्रों तमारी स्वाध्ययन पोथीमां जे टिकिट आपी छे ते प्लेटफॉर्म टिकिट छे, तेना आधारे आपणे नीचेना प्रश्नोना जवाब व्यवस्थित आपी शकीशुं नहीं, परंतु अहीं उत्तरो आप्या छे तेने आपणे व्यवस्थित समझिए। वीडियो में मित्रों टिकिट आपी छे तेना आधारे आपणे उत्तरो आ प्रमाणे लखी शकीए। मुसाफरी कया स्थळो वच्चेनी छे? तो उत्तर लखीशुं, रांची थी मुरी वच्चे करी छे। टिकिट नंबर छे मित्रों 24, 37, 11, 48। तारीख छे 25/3/2016। टिकिटनी रकम छे 40 रुपया। अंतर छे 63 किलोमीटर। मुसाफरी करेल व्यक्तिनी संख्या छे 1 अने टिकिट कया वाहन में मुसाफरी करी छे? तो रेलवे नी मुसाफरी करी छे। तो मित्रों अहीं तमने टिकिटनो फोटो पण दर्शावेलो छे, तेना आधारे तमे नीचेना प्रश्नोना उत्तरो व्यवस्थित लखी शको छो। तो मित्रों आपणी स्वाध्ययन पोथीमां जे टिकिट आपी छे ते प्लेटफॉर्म टिकिट छे, अने नीचे आपणने प्रश्नो पूछ्या छे ते छे मुसाफरीने लगती टिकिटना। तो अहीं जे विडियोमां तमने चित्र आप्युं छे तेना आधारे तमे तमारा नीचेना प्रश्नोना जवाबो व्यवस्थित आपी शको छो। तो मित्रों आम आपणो जे एकम छे सुंदर मजानो एकम 8 रिया पहुंची मामाना घरे, ते एकमनी स्वाध्ययन पोथीना प्रश्न नंबर 1-4 अहीं मित्रों तमने विगते व्यवस्थित समझावेला छे। आशा राखुं छुं कि तमने तमामे तमाम प्रश्नो व्यवस्थित समझाई गया हशे अने मित्रों तमने आ विडियो गम्यो हशे। जो मित्रों तमने आ वीडियो गमे होय तो प्लीज़ मित्रों वीडियो ने शेर, लाइक अने सब्सक्राइब करवानु चूकता नहीं। सब्सक्राइब करवा माटे वीडियो ने नीचे आपेलू सब्सक्राइबनो लाल बटन जरूरथी दबावजो, जेथी
नवा विडियो लेने आवू तो तमारा सुधी झड़पथी पहुंची शकूं। अने खास तमने आ विडियो केवो लाग्यो ते अंगे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट पण जरूरथी करजो अने कोईपण प्रश्न ना समझाय तो पण कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करजो जेथी नवा विडियो लईने आवू तो तमारा ते प्रश्नोना उत्तरो आपी शकूं। तमारो खूब खूब आभार।